डोंट थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। इसका हिंदी मतलब हुआ, पर उससे पहले हम हिंदी मतलब इंग्लिश में जान लेते हैं। इज एन इडियम, ये क्या है? एक इडियम है। दैट मीन्स, इसका मतलब ये है, नॉट टू गेट रेड ऑफ समथिंग गुड और वैल्यूएबल अलॉन्ग विद समथिंग बैड। इसका मतलब ये हुआ कि हमें बुरी चीज़ को नष्ट करते करते अच्छी चीज़ को नहीं खो देना है। जिसको और क्लियरिटी से समझते हैं, जैसे देखो, इट इज़ एन अवॉइडेबल एरर इन विच, ये क्या है? एक ऐसी गलती है, एरर है, जिसको हम क्या कर सकते हैं? टाल सकते हैं। इन विच, जिसमें समथिंग गुड और वैल्यूएबल इज एलिमिनेटेड, जिसमें क्या होता है कि कुछ अच्छा, जहाँ वैल्यूएबल क्या होता है? नष्ट हो जाता है। एलिमिनेटेड का होता है नष्ट हो जाना। व्हेन ट्राइंग टू गेट रीड ऑफ समथिंग अनवांटेड, इसका मतलब सीधे शब्दों में ये हुआ कि जब हम कोई चीज़, बुरी चीज़ को नष्ट करते करते अपनी अच्छी चीज़ खो बैठते हैं, उसको बोलते हैं क्या? थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। इसका मतलब हुआ थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर का मतलब हुआ जब हम क्या कर देते हैं? अपनी अच्छाई करते करते बुराई कर देते हैं। चाहते तो अच्छाई करना, लेकिन बुराई हो जाती है, तो उसको बोलते हैं थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। ये हुआ। और इसका ये हुआ कि अपनी, हम अच्छाई करते करते बुराई ना कर बैठना, उसको बोलते हैं डोंट थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। इसको एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे देखो जी, फॉर एग्जाम्पल, वी शुड नॉट थ्रो आउट द बेबी विद द बाथ वाटर। मतलब हमें अपना क्या नहीं करना चाहिए? कि बुराई नहीं, हमें अपने साथ गलत नहीं करना चाहिए। वाटर बाय बोटिंग डाउन द बिल, अगर हम जो बिल है उसके अगेंस्ट, डाउन द बिल का मतलब होता है उसके अगेंस्ट में अगर वोट करेंगे तो हम अपना नुकसान कर बैठेंगे। क्योंकि हो सकता है ना, बिल में बहुत सारे ऐसे प्रोविज़न हों जो हमारे अच्छाई के लिए भी हों। हो सकता है 2-4 गलतियां भी हैं बिल में, लेकिन ज़्यादा अच्छाई हैं। तो इसका मतलब होता है, इस चीज़ को आप समझ, आया क्लियर में समझ, कि डोंट थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। इसका मतलब ये हुआ कि अपने अच्छाई करते करते बुराई ना करना। ठीक है, तो उसको बोलते हैं। तो जिससे क्या होता है, जब अगर सिंपल सा इसको मैं पढ़ दूँ वैसे, थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर का मतलब हुआ कि अपनी अच्छाई करते करते बुराई कर देना। चाहते हो अच्छाई करना, लेकिन बुराई हो जाती है उस बीच, उसको बोलते हैं थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। लेकिन जब क्या होता है कि अपनी अच्छाई करते करते बुराई ना करना, उसको बोलते हैं डोंट थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर। सो आई होप आपको समझ आया होगा।